तो यार बात ऐसी है कि मेरा सेटअप पहले कुछ ऐसा दिखता था, जिसमें कि जो लैपटॉप था वो मैंने बोरो किया हुआ था अपने कज़न से, और मुझे अपना पीसी बिल्ड करना था क्योंकि मैं पीसी वगैरह करना लग गया था। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं अपना पहला पीसी अपने हाथों से बनाऊं। तो मैं नेहरू प्लेस से सारे कंपोनेंट खरीद के लिए आया। वो लोग कह रहे थे कि हम बिल्ड कर देंगे, लेकिन मैं बोला कि नहीं, मैं खुद ही बिल्ड करूंगा। और इसमें कुछ रिस्क भी था क्योंकि मैं बस YouTube वीडियोस और मैनुअल्स के सहारे इस पीसी को बिल्ड कर रहा था, और मैंने कुछ इस तरीके से अपना पीसी बिल्ड करा। और मैं लास्ट में बताऊंगा कि इन 3 साल के अंदर मेरे कौन कौन से कंपोनेंट रिप्लेस हुए हैं, खराब हुए हैं और दोबारा मुझे मिले हैं। टाइट लग रहा है बहुत, ना दबेगा बस। में भाई रैम तेरा थैंक्स। ये कट ये ऐसे लगे रैम भाई देखा फैन देखो कितना बड़ा। दिस इज मैग्नेट। हेलो गाइस, ये ढक्कन खुल चुका, बिल्कुल परफेक्ट। ये एडिशन भाई साहब। अभी तो मैं आया सीट लगाना भूल गया था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। पूरा पीसी मेरे को दोबारा बिल्ड करना। ये बड़ा हरामी इंसान है, किस नाम है इसका? सबसे बेहतरीन पैकिंग आपकी सप्लाई दीजिए, निकल जाना। वाओ, मैंने आया से ये हमारा मदरबोर्ड शिफ्ट हो रहा है। हमें काफ़ी दिक्कत परेशानी आई, लेकिन फाइनली अभी भी आ ही रही है। वायरिंग की तो रिकॉर्ड करना बहुत ही मुश्किल है। रीसेट नीचे लगाया, पावर साइड ऐसे रख के चला के देखना पड़ेगा पहले। सीपीयू से ज़्यादा मुश्किल ये होती है। तो
गया। Yes, We did it. Working. Everything is fine. पहले ये खोलेंगे। हमारा काम नहीं है, लेकिन हम फिर भी खोलेंगे। कुछ तक। ये फोर्स दिखा। Yes. ये That is build complete. We hereby declare the build is complete. Last power होएगा, monitor लगा के अब setup होएगा। वो मेमोरी ट्रेन करेगा अभी। मेमोरी ट्रेन करी है, सारे चेक्स में जाएगा, सीपीयू चेक करेगा, सारी हार्ड ड्राइव चेक करेगा, सही काम से कर रहा है नहीं, फिर मेमोरी ट्रेन करेगा, फिर थोड़ा ऐसे होता है। आई एम अ बिग पीसी सार्कास्टिकली नहीं बोल रहा। F1 press F to pay respects. तो यार जैसा कि मैंने बोला था कि मैं लास्ट में बताने वाला था कि मेरे कौन कौन से कंपोनेंट इन 3 सालों में ख़राब हुए, क्योंकि मेरे को ये पीसी लिए हुए 3 साल हो गए अराउंड। तो यार सबसे पहले तो मेरा यूएसबी हेडर ख़राब हुआ था, जो कि मेरा ENT eSports का कैबिनेट था। उसके बाद मेरी SSD ख़राब हुई थी, जो कि अडाटा की 256 GB SSD थी NVMe। उसके बाद यार मेरा मदरबोर्ड ख़राब हुआ था, ASUS का प्राइम मदरबोर्ड। और उसके बाद यार मेरा रेड गियर का शैडो ब्लेड कीबोर्ड ख़राब हुआ, जिसके कीज बहुत एबनॉर्मल बिहेव करने लग गए थे। और उसके बाद यार मेरा एसर नाइट्रो मॉनिटर खराब हुआ 24 इंच, जिसके एजिस पे ब्लूइश लाइन आ गई थी। और लास्टली मेरा माउस कॉस्मिक बाइट का, जिसका स्क्रॉल सही से काम नहीं कर रहा था। उसकी मैंने वीडियो बनाई हुई है, उसके बाद मैं अपलोड करूंगा, जिसमें मैंने अपने माउस का क्लीन किया है और उसकी वजह से वो माउस ठीक हो गया। तो सब्सक्राइब कर लो उसको देखने के लिए।